हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरी इस यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है ऑल ऑर्गेनिक। और दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं खांसी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अभी आपने टीवी पे और न्यूज़ पे देखा होगा कि कोरोना वायरस का इतना बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है कि उसका इलाज आज तक नहीं मिला है। तो दोस्तों, कोरो के वायरस का जब भी हमें लगता है तो पहली चीज हमें खांसी होती है। तो इस खांसी से पूरी तरह से छुटकारा पाने के लिए मैं लेके आया हूँ एक घरेलू उपचार, जिसके इस्तेमाल से आप लोग खांसी से तुरंत राहत पाएंगे और कोरो के वायरस से भी बच सकेंगे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें। और दोस्तों, आपकी फैमिली या आपके फ्रेंड सर्कल में किसी को भी किसी भी प्रकार की हेल्थ प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो उसके ऊपर मैं ज़रूर से ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। तो चलो दोस्तों, शुरू करते हैं हमारा वीडियो। किस तरह से घरेलू उपचार से हम खांसी को पूरी तरह से मिटा सकते हैं। दोस्तों, खांसी की दवाई बनाने के लिए जो हमें पहली चीज चाहिए वो है नमक, और दूसरी चीज चाहिए वो है पान का पत्ता। ये वही पान का पत्ता है जो हम अक्सर बाहर जाते हैं तो पान खाते हैं। इसे कपूरी भी कहते हैं, बनारसी भी कहते हैं, कलकत्ते भी कहते हैं। जो ये हम मीठा पान खाते हैं उसका आपको पत्ता लेना है। और इसके पत्ते का जो पिछला पिछला हिस्सा है उसको आपको काट लेना है इस तरह से। काटने के बाद आपको पान के पत्तों को अच्छी तरह से धो लेना है पानी से। और यह पान का पत्ता आपको किसी भी पान वाले की दुकान पे मिल जाएगा। और अब आप लोगों को क्या करना है, पान के पत्ते में थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक छिड़क देना है। जितना आपको अच्छा लगे उतना नमक छिड़क देना है। बाद में आपको इसको जिस तरह से हम कच्चा पान चबा के खाते हैं उसी तरह से आपको इस पान को खा लेना है। इससे आप दिन में एक बार इसका इस्तेमाल करेंगे तो आप पहले ही दिन से अपनी खांसी से पूरी तरह से छुटकारा पाएंगे। और आप इसका इस्तेमाल कभी भी कहीं भी कर सकते हैं, जहां आपको ये पान का पत्ता मिल जाए और थोड़ा सा नमक छिड़क के आप इसका इस्तेमाल कभी भी कर सकते हैं। तो इसके इस्तेमाल से आपको खांसी में तुरंत ही आराम मिलेगा। तो दोस्तों, पान का पत्ता और नमक खाने से आपको खांसी में तुरंत पूरी तरह से आराम मिलेगा। आपको पान के पत्ते को इस तरह के चबा के खा लेना है और उसका पूरा रस आपको अपने अंदर उतार लेना है। तो दोस्तों, अभी जो कोरो का वायरस चल रहा है उसके पहले लक्षण में ही आपको खांसी की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये आपको खांसी की प्रॉब्लम नहीं है तो भी आप इसका इस्तेमाल करके खांसी से बच सकते हैं और दोस्तों कोरो के वायरस से भी बच सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऑल ऑर्गेनिक को। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं दूसरे वीडियो में।